इस बर्ड को क्लेanलीनेस का एक ऑब्सेसिव फिक्सेशन है। यहाँ तक कि जिस ब्रांच पर ये खड़ा होता है उसे भी शेड स्नेक स्किन से तब तक पॉलिश करता है जब तक वो चमकने ना लगे। इसका कोट यार्ड हमेशा स्पॉटलेस रहता है। फालतू सैपलिंग्स को निकाल दिया जाता है, पैरों में चुभने वाली रूट्स को खींचकर बाहर कर दिया जाता है और सारे वीड्स साफ कर दिए जाते हैं। कोई भी फूल या गिरा हुआ लीफ जो इसके ओवरऑल लुक को खराब करे उसे बिना किसी हेजिटेशन के फेंक दिया जाता है। ये स्टेज हर वक्त परफेक्ट रहना चाहिए। ये सारी मेहनत सिर्फ एक डिस्टेंट फीमेल की अटेंशन पाने के लिए है। लेकिन सिर्फ सफाई काफी नहीं है। ये बर्ड पूरा एक डांस रूटीन भी कोरियोग्राफ करता है और उसकी पूरे फोकस के साथ प्रैक्टिस करता है। ये न्यू गिनी के हाईलैंड्स का बर्ड ऑफ पैराडाइज है, जो अपनी बॉडी रीशेप करके और डांस और सॉन्ग के जरिए मेट को अट्रैक्ट करने के लिए मशहूर है। जब कोर्टयार्ड तैयार हो जाता है तब फीमेल को वहां अट्रैक्ट किया जाता है।